દરેક નીતિની સામે કાયદાને રીતે રહેતો અયોધ્યા ખાતે ભગવાન શ્રીરામ ની પ્રાણ પ્રતિષ્ઠાને લઈ અનેક કાર્યક્રમો સાથે અનેક દુકાનદારો દ્વારા સ્કીમો રખાઈ છે ત્યારે અબુરદા ચાય નાસ્તા દ્વારા પણ સ્કીમ રાખવામાં આવી હતી બાવીસમી જાન્યુઆરી ભારત દેશના ઇતિહાસમાં એક ઐતિહાસિક દિવસ બની ગયું છે આજે અયોધ્યામાં ભગવાન શ્રી રામના ભવ્ય મંદિરની પ્રાણ પ્રતિષ્ઠા કરવામાં આવી છે જેને લઈ મહિનાઓથી તૈયારીઓ ચાલી રહી હતી તો સુરત શહેર પણ રામમય બની ગયું છે સુરતમાં અનેક ધંધાર્થીઓ દ્વારા વિવિધ સ્કીમો રાખવામાં આવી છે तारी चाय चायस्ता द्वारा भगवान श्री राम भव्य राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव ने ले स्कीम राखी जहाँ जांगे अबुदा चाय नास्ता ना मालिक द्वारा माहिती हमारा नाम शुभम पाठक है कौन सा विस्तार है और क्या प्रोग्राम है रायका सर्कल महालक्ष्मी इंडस्ट्रियल है और आज राम जन्मभूमि प्राण प्रतिष्ठा हो रही है तो उसके हिसाब से आज हमने सुबह चार बजे से शाम को चार बजे तक सभी राम भक्तों के लिए चाय की सेवा प्रदान करने का राम भक्त राम जी की तरफ से चाय का एक प्रसाद सभी भक्तों को बांटने का हम लोगों ने ऐसा तय किया है पूरी टीम ने कितने लोग अभी तक आपके साथ में जुड़े हुए थे चाय पीने के लिए चाय पीने के लिए ऐसे सर सुबह से हम लोग अगर देखेंगे तो सुबह से 500 से 600 सौ कस्टमर तो आ चुके हैं और हमारी सेवा ऐसे चालू ही है कि जितने जन हो सके हम लोग जा जाके भी पिला रहे हैं की जितने जो हम लोग पहुंच सके उतनी हम लोग सेवा करने का इसका। सेवा करने का कितना अच्छा लग रहा है आपको सेवा करने में सर दिल से बहुत खुशी हो रही है सबको जय श्री राम के नारे सब लोग जो भी पी रहा है जो भी प्रसाद ग्रहण कर रहा है सर जय श्री राम के नारे लगा रहा है इससे बढ़िया बात और सनातन धर्म को ऊपर करने के लिए इससे बढ़िया बात और क्या होगी दरक नीति निशा नी में कायदाने तो एस एस की न्यूज चैनल